जो गर्दन है ये थोड़ी आगे की तरफ लीन कर रही है, तो अब हम इसकी एडजस्टमेंट करेंगे। तो आपको दिखाते हैं कि इसकी एडजस्टमेंट कैसी होती है। तो जनाब ये हमारे पास स्ट्रेचर पे मरीज़ लेटा हुआ है। अब हम इसकी गर्दन के मोड़े चेक करेंगे कि इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ये इसका C3 और C4 में प्रॉब्लम है, तो अब हम इसको सेट करने की कोशिश करते हैं। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। अब आप इसको गौर से देखें तो इसकी पोजीशन पहले से काफ़ी बेहतर लग रही है, और अब ये अपनी गर्दन बड़ी आसानी से हिला सकते हैं। देख रहे हैं, इसको अब कोई भी मसला नहीं है। इस तरह की मज़ीद एडजस्टमेंट के लिए हमारे पास रहिएगा।